अबे आदमी बन जा कब से, मैं अभी देख तू बताऊँ अभी 26 तारीख को ना जो अभी आ रही है सितंबर वाली, उसमें बिग बिलियन सेल पे। सो हेलो गाइज, वेलकम बैक अनदर वीडियो, दिस इज हर्ष वर्मा। तो आज मैं एक प्रैंक करने जा रहा हूँ। वो प्रैंक क्या होगा ये आप लोग शीशी देख सकते हो। रोज़ वाटर इसको मैंने खाली कर दिया है, इसको मैंने इसमें भर दिया पानी। तो इसको अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसको मैं करूँगा फुशुक फुशुक। तो समझ चुके होंगे आप लोग कि मैं करने क्या जा रहा हूँ। थोड़ा बहुत आपको हिंट मैंने दे दी है। तो अब मैं इसके बाद जा रहा हूँ अब बाहर। पापा ने खाना खा लिया है, शाम हो चुकी है, शाम क्या रात ही हो गई, 8:30 कुछ हो रहा है, ठीक है। तो अब मैं आपको मिलाता हूँ, चलो बाहर क्या रिएक्शन होता है, चलो मिलते हैं। ये पंखा चला रहा है, छेके आ रही मेरे को, तुम लोगों को मजा। लूडो खेलते हैं यार एक गेम, रोटी को रखा या कर लूं बेटा इसको भी यमना पटो का किया मुंह पे तो फूकी आई पता पागल हो गई तू बांधा जो रात को ऐसा था जो इधर लेट जाओ आप तो लगा ना कि ऐसी लखनऊ इसका मारो पापा तो जब हमारी चीज तो मैं क्या करूं घुमा रखे ना जाए मम्मी पहले आ तो नहीं करती है पंखा तभी मैंने बंद किया था और बोलना आज बोल पार्ट बन चुका है। तो अब हम लूडो खेलेंगे, क्योंकि हम रात को 1 या 2 गेम खेलते हैं मिल करके ना। तो अब हम थोड़ी देर लूडो खेलेंगे। पापा और मम्मी बाहर घूम रहे हैं, ठीक है। कि जैसे ही अब थोड़ी देर में बैठेंगे ना लूडो खेलने के लिए, उसके बाद मैं कैमरा सेट पहले ही कर दूंगा, ठीक है। फिर पापा और बैठेंगे हम लोग, तो उसके बाद आधा वहाँ से करते हैं, फिर देखते हैं पढ़ेंगे मेरे वोट या फिर जो भी है ना। चलो मिलते हैं फिर। मेरी पीली है चलो तो पापा पे ना, सॉरी भाई। सॉरी ये उसका जब रुमाल करूं और के भी कहता है स्टेशन है लम दे दे। अरे छींक आ रही ना, पानी तो बंद करा। अच्छा ओए तब से रत तब से पाप जब आ रहे तो जब आ रहे तो मैं नहीं तेरे को बिल्कुल भी अब मार जाता मैं से आदमी बन जा। अबे यार जानबूझ के थोड़ी कर रहा है, जानबूझ के तो मैं जब आ रही है क्या करूं। हां रुमाल इसको बोल रहा मैं वो भी नहीं लाई। तेरे को नहीं ला सकता रुमाल तेरे। काढ़ा तो बना दे तब से, तब तू कह रही अबे यार लगोड़ लगनी तेरी है। काढ़ा भी बनाते काढ़ा अपने आप बना। तो मैं क्या बनाऊं, कौन बनाएगा ये बनाएगी शो। फिर अब लात भी खाएगा और मार भी खाएगा तमीज से। तो रुमाल के लिए बोल दो ना, ये ले आएगी रुमाल। तो अपने आप लाना रुमाल, नौकर है तेरे। हाँ पैसे शादी नहीं कर रही इससे, शादी अपने आप जा। अबे आदमी बन जा कब से, मैं अभी देख तू गलती क्या दिख नहीं रहा, ये चल नहीं रहा है। अब वहाँ से बढ़ती कोट पड़ा सब सटी आ गई। अब ओ भाई अब तुम भाग यहाँ से, चल तुम मान लेके अपना परेशान कर दिए। आप लोगों ने देख लिया होगा है ना, को पिटते हुए। हाँ। अगर थोड़ी देर और ऐसे बदतमीजी करता है तो बहुत ज्यादा पिटता, बहुत ज्यादा। और अभी वीडियो का एंड पता है कितने बजे कर रहा है, 11:30 बजे। बताऊँ अभी 26 तारीख को ना जो अभी आ रही है सितंबर वाली, उसमें बिग बिलियन सेल पे आईफोन की सेल लग रही है रात को 12 बजे। और सिर्फ 1 मिनट की सेल होगी, वो सिर्फ 1 मिनट की। तो अपने सारे डॉक्यूमेंट वगैरह सब कुछ ना रेडी रखना, ऐड करके रखना, और उसी टाइम 1 मिनट में आपको सब कुछ जो आईफोन 15, 14 जो भी है वो मतलब बहुत कम रेट पे मिल जाएगा। तो भाई बहुत बढ़िया मौका है आप लोगों पे। मैं ये वो तो नहीं कर रहा, बट ये कि आप जिसको नहीं मालूम होगा तो वो कर सकता है, जिसको वो आईफोन लवर है आजकल, क्योंकि सबको आईफोन चाहिए। तो यहाँ करते हैं व्लॉग का एंड।
तो सभी लोग सपोर्ट करो जैसे आप लोग कर रहे हो, वीडियो शेयर भी कर दीजिए और अपना प्यार लाइक करो, कमेंट करो और सो जाओ। और सो जाओ। गुड नाइट। फिर अगले नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं आप लोगों से। ऐसे प्यार बनाते रहो आप सभी जो हमें प्यार कर रहे हैं, और जो भी सेल आएगी उस पर आप लोग एंजॉय करो भाई, ख़रीदो आईफोन, फ़ोटो लो, वीडियो बनाओ, व्लॉग बनाओ फिर, है ना। चलो मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।